yo, what's up guys? कैसे आप सब लोग? वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। सो आज हम वापस से खेलने जा रहे हैं ब्लॉक शूट, बट आज हम करेंगे एब्सोल्युटली फायर पीवीपी भाई। सो चलो। और भाई सॉरी मैं इतने दिनों बाद आ रहा हूँ, पर तो भी चलो एक बार पहले इस बंदे के साथ पीवीपी करते हैं। और मैंने एक नया कॉम्बो भी बनाया, मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। एक सेकेंड, पहले पीवीपी करते हैं। कितनी बैटरी है फ़ोन की? परफेक्ट है भाई, अच्छी खासी है। यार मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ तो लैग होने लग जाता है। चलो आ चुके हैं, उन लोगों को फॉलो भी कर रहा है भाई। मैं अभी कब तक कॉम्बो करने वाला हूँ। वो ना भाई खाली 17 Pro Max हो के भी इतना लैग क्यों कर रहा है फोन? पर तो भी 17 Pro Max है तो आप समझ ही गए होंगे, आईफोन 17 Pro Max। चलो प्रोफाइल में ही देख लेता है बंदों को। एक बंदा है सी ऑफ टेल्स पे भाई, इतनी दूर पहुंच जाएगा। एक राइवल्स का बंदा है ना, वापस इतनी दूर नहीं जाएंगे। एक मैंशन में बंदा है, अब पता नहीं इसका नाम क्या है। ओ यही है। फॉलो मी प्लीज वेट, कहीं तो भागा है। चलो कोई नहीं, मैं आपको अपना एक कॉम्बो एनपीसी पे टेस्ट करके दिखा देता हूँ। तो आपको इस कॉम्बो के लिए चाहिए ब्लिज़ार्ड और ग्रेविटी की ब्लेड। तो पहले आपको ग्रेविटी ब्लेड का सी करना है, फिर ब्लिज़ार्ड का सी, फिर वी, फिर एक्स, फिर जेड। भाई वो बंदा लिटरल वन शॉट होने पे आ जाएगा, उसकी हेल्थ बहुत हो जाएगी। दिखाऊँ आपको बार करके, बहुत फास्ट करने पर आप बस डैमेज देखो। और भाई इस एनपी से ज़्यादा तो वो बंदे की हेल्थ होती है। और तो भी भाई ये इतनी जल्दी मर गया। और अब डैमेज भी देखो, परफेक्ट है ये। तो चलो हम ट्राई करते हैं। और हाँ भाई, अगर आपको मुझे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजनी है ना, तो भाई ये मेरी आईडी का नाम है, कॉपी पेस्ट कर दो प्लीज़। आप बस अपना यूज़र नेम कर देना, मैं आपका तो फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज दूँगा। सो एक बंदा है फॉलो मी भाई, क्योंकि बंदे आजकल ऐसे तो भी करते नहीं। अब यार अपना अपनी आईडी का नाम है। सो चलो फॉलो मी करते हैं। एक्सेसरी में आप स्वन ग्लासेस लेना ताकि अच्छा कॉम्बो हो। और स्वन ग्लासेस समझ नहीं आए तो मतलब ये वाली एक्सेसरी। मेरी आँख में देखो ग्लासेस लग गए। आ रहा मैं इसको यहाँ एकदम से लेके जाऊँगा और अपना कॉम्बो कर दूँगा पूरा इस पे। अच्छा पीवीपी करने के मूड में मैं बताता हूँ। और आपको अगर ये कॉम्बो अच्छे से लैंड करना है तो थोड़ी सी स्क्रीन जूम आउट कर लेना। पर अगर आप कंफर्टेबल नहीं हो तो भाई मत ही करना फिर। भाई वो बंदे की हेल्थ देखो लिटरल कितनी हो गई है भाई। वाइट आउट कभी कभार होता ही नहीं अच्छे से लैंड इजीली, तो मतलब थोड़ा सा हार्ड होएगा। पर ये वन शॉट कॉम्बो नहीं है, इसलिए ये याद रखना। पर ये काफ़ी अच्छी हेल्थ कम कर देगा आपके ओपोनेंट की। फिर आप काफ़ी अच्छे से अपने बाकी, अगर आपको कुछ अच्छा आता है तो आप वो कर देना यूज़। काफ़ी अच्छे से भाई ये लैंड होता है, इजी कॉम्बो है वैसे तो। और इसकी जो नीड्स है, लाइक जो आपको चीज़ें चाहिए होगी इसके लिए, वो तो सबके पास ही होती है। सो चलो हियर वी गो अगेन। निकल टकले टकला। अबे अभी मेरी हेल्थ थोड़ी कम हुई है, कोई नहीं, इसका तो डैमेज पड़ता ही रहेगा जब तक कि मेरे डोमेन में रहेगा। और चलो, अरे यार अबे भाई ना ही इसको यार, एक तो बुद्धा डैमेज भी तो वो कर देता है, इसलिए वो आई नहीं हुई। बहुत गंदा भाग गया। अबे कहाँ गया? आई नहीं हूँ भाई, ये भाग रहा है। परफेक्ट परफेक्ट परफेक्ट, इजी किल। सो भाई आप अगर ये कॉम्बो अच्छे से लैंड कर पाते हो तो
भाई ये काफ़ी तगड़ा कॉम्बो बनेगा। चलो अभी जीजीज लग गया है टॉक्सिकनेस दिखाने के लिए। जीजीज। और अभी थोड़ा और टॉक्सिक बनने के लिए एक और चीज़ करेंगे। भाई टॉक्सिकनेस तो पूरी टॉप पे रहनी चाहिए। ये टॉक्सिकनेस it is the meaning is easy. So भाई ये तो इजी है, ये तो इजी है भाई। तो चलो हम वापस से मतलब पीवीपी करने के लिए आ रहे हैं। देखो मेरे को डर नहीं लगता, मैं ये बोल रहा हूँ। तो लेट्स गो, इससे पीवीपी करते हैं। लेट्स डू पीवीपी ब्रो। अबे भाई मेरी क्लास रिवील हो गई 6th। अब हमें क्या लिख रहा हूँ पेट्स। तो हमें लैग क्यों कर रहा है? जब मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ तो भी भाई ये फ़ोन लैग करता है। चलो ज़रूरत तो नहीं है पर तो भी हम करेंगे बनने के साथ पीवीपी। आ जा भाई। तो हियर वी गो। बाहर में इसकी भी चलो। कहाँ पर है भाई? कैसे अभी इसी भाड़ में जाओ। तो चलो चलते हैं कैसे सी में। वहाँ पर तो भाई बहुत बंदे आएंगे पीवीपी के लिए भी। चलो क्या भैया, और अगर आपको मेरी आवाज़ अजीब लग रही हो तो भाई सॉरी। मैं दाल चावल खाते खाते बना रहा हूँ यार ये वीडियो भी। बाय मजा। गल यार ये तो चीटिंग है। फिर देखो गैस यूज़र आ रहा है, आपको पता है गैस तो कितना गंदा डिस्ट्रॉय करता है भाई ये फ्रूट, आपको पता ही है। और भाई लिटरल डिज़र्ट अभी मेरा फेवरेट फ्रूट बन चुका है भाई, बिकॉज इसके कॉम्बोज कितनी इजीली लैंड करते हैं। तो चलो अबे भाई जल्द से टैंकी आए, टैंकी को मारेंगे हम। तो क्या ये टैंकी है? ओए गैस निकल जाए, एक चांटे मोड़ आ गया तेरे। ओए यार कोई नहीं, फ्रूट नहीं मिला भाई। मस्ती मत करो, मैं लिटरल कह रहा हूँ बहुत गंदा मारूंगा भाई। एक सेकंड मैं खुद भी सेट करता हूँ। और चलो अभी यार तो ग्रेविटी ब्लेड की रेंज भी अच्छी नहीं है इतनी। वेट सेके राइवल्स बड़ा बन रहा है ना। ऊपर है बस ये एक बार। ओए कौन था ये भाई? कौन है तू? कौन है तू? बोल कौन है तू? उसको एक सेकंड में आ जाऊंगा, मार दूंगा। यहाँ पर भी अच्छे से नहीं हो रही। कंट्रोल मैंशन
मैसन लिख दिया भाई मैंने। आगे गाइस मेंशन। अभी तक मैं इसको कैसे गंदी तरह से मारता हूँ। वैसे आपको ये कॉम्बो कैसा लगा? आप इस कॉम्बो को 10 में से रेट करना इन कमेंट्स। तो चलो मारते हैं, आ जाइए भाई। उसका नाम पता नहीं क्या है। ओए टकल हुआ है भाई तू। तो चलो अभी शो खत्म करते हैं सीधा। अबे यार मैं मारूंगा भी नहीं भाई, मुझे पूरा कॉम्बो अच्छे से लर्न करना है। ऐसे डैशेस मारता रहूँगा, ये होलिंग में वापस आ जाए फिर मैं अच्छे से कॉम्बो लर्न करूँगा भाई। बिकॉज भाई कितना पागल है बंदा, मैं इतनी दूर हूँ भाई तो भी भाई वो देख रहे हो मैंने हिलता तो ज़्यादा अच्छे से कॉम्बो लैंड नहीं होते, पर अभी हो गए। इजी कॉम्बो गाइस, इजी खेला भाई ये बंदा। पहले तो मेरी हेल्थ कम थी भाई। नाउ यू आर गोइंग। चलो मर जा भाई। ओए चलो अभी ये 2 एबिलिटीज को आने का वेट करते हैं। टकले कोई नहीं, स्टन तो होने नहीं वाला। अबे यार कहाँ गया? अबे कहाँ है भाई? पूरा कॉम्बो लैंड भी तो करवाना हार्ड होता है भाई। ओबे ये ड्रैगन टेलन वाला बंदा है, मैं समझ गया। ड्रैगन टेलन लवर है भाई ये। परफेक्ट कॉम्बो। और भाई आप डैमेज देखो, ये पागल लोगों के लिए डैमेज बेस्ट है। फिर ये 1 शॉट तो नहीं पर आधी हेड तो कर ही देगा। भाई यार तो मैसेजेस आ रहे हैं। लैग क्यों हो रहा है इतना? तो कोई है भी नहीं भाई। ले अभी है वो इजीली मरेगा। इजी के लिए मैं ना मर रहा हूँ, मैं ना इजी के लिए। ओ भाई ना कहाँ आ गया ये? जी अबे जी स्किल्स मैटर। तो भाई अच्छी खासी फूल भी किया भाई। तो चलो कोई और बंदा प्लीज। ओह माय गॉड 2 बकरे मिल चुके हैं। चलो एक तो ग्राइंडिंग कर रहा है, उस पर जंप करेंगे सीधा। और ये हमें ओ भाई डीएंड्रे फ्रैग्स मिल जाएंगे थोड़े, और एक किल भी मिल जाएगा इजीली। मुझे पता नहीं, समझ ही नहीं आ रहा इतना लैग क्यों कर रहा है। नाउ ही इज गॉन। लिटिल अब भाई आप डैमेज देखो। भाई ये बंदा मर रहा है। इजी खेला है भाई ये बंदा, बिकॉज इसमें मुझे डैमेज। ओ भाई मुझे पता है बकरा निकल जाएगा भाई बंदा, पर कोई नहीं। यहाँ पर कॉम्बो तो लैंड नहीं करवा पाऊंगा बिकॉज डीएंड्रे पे लग जाएगा। ठीक है भाई, लिटिल बंदा खुद आ रहा है भाई यहाँ पर।
ओ शिट, ये पेन यूजर है, ये रनर होएगा भाई, पक्का रनर। एक तो पेन के M1 का स्टन भी तो है ना अच्छा खासा। ओ भाई देखो, फिर मैं इसमें कॉम्बो कर दूंगा तो लिटरल रो जाएगा, बिकॉज क्या ही होएगा। रनर निकला भाई, ओए नहीं निकला, नहीं निकला। आजा आजा, ओ आगे बना, गिराओ। चलो अपने आप मर जाएगा अभी ये बंदा तो। सो भाई मर जा, मुझे पता ही था भाई ये रनर है, मुझे पता ही था। आ जा भाई, ले तू उसके अंदर घुस। इजी गेल ब्रो। मुझे हर बार वीडियो से बाउंटी काफ़ी तगड़ी बढ़ती है भाई। एक और बंदा था ना पीवीपी दे, ओए वहाँ चले गया, पीवीपी देख के भाग गया। वैसे आपको कैसा लगा है कॉम्बो, प्लीज़ अगर 1-2 व्यूवर्स हैं तो भाई प्लीज़ कमेंट्स में रेट करना भाई। सो चलो चलते हैं, थोड़ा लाइक मैं सभी एक बार ही मारूँ। मेरी बाउंटी काफ़ी अच्छी है, कोई नहीं, फिर अभी बंदे कमेंट करेंगे मेरी तो उससे ज़्यादा बाउंटी है। भाई है तो है, उसमें क्या। हेलो वेस्टर्न ड्रैगन, आपके पास तो कुछ सुने पर क्या कर रहे हैं ये आप। भाई लैग इतना क्यों हो रहा है भाई, ये बार रिकॉर्डिंग के टाइम पे बेस्ट लैग होता है। तो भाई चलो, रॉकेट फ्रूट मैंने क्यों स्टोर किया। सो भाई चलो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।